हेलो दोस्तों, फैयाज मैकेनिकल में आपका स्वागत है। दोस्तों, महिंद्रा गाड़ी है ये। महिंद्रा गैस्टो गाड़ी का टाइमिंग चेन कैसे डालें और कौन सी गाड़ी का लगेगा, इस वीडियो में आपको हम दिखाएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज़ दोस्तों, और वीडियो अंत तक देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कौन सी गाड़ी के कौन सी टाइमिंग चेन महिंद्रा गैस्टो में लगेगा। चलो दोस्तों, हम खोल के आपको दिखाते हैं कौन सी टाइमिंग चेन कैसा ही कला हुआ है। चलिए दोस्तों, हमने देखिए खोल रखा। खोलने के बाद आपको हम दिखाते हैं वीडियो वीडियो। चलिए दोस्तों, हम टाइमिंग चेन को दिखाते हैं कौन सी टाइमिंग चेन लगेगा। तो ये हमारा टाइमिंग चेन है। ये देखिए टाइमिंग का है। ये सुपर स्प्लेंडर गाड़ी का टाइमिंग चेन मैं डाल रहा हूँ दोस्तों। ये दोस्तों देखते हैं ये बराबर है कि नहीं। देखिए दोस्तों, एकदम सेम है। सुपर स्प्लेंडर का लग जाएगा महिंद्रा गैस्टो गाड़ी में। गाड़ी का नाम से तो आ ही नहीं रहा। हमने पूरा मार्केट में घूम लिया, नहीं आ रहा था, तो हम सुपर स्प्लेंडर के नाम से मंगा के आ गए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों प्लीज़ दोस्तों। तो दोस्तों, फिट करने का तरीका बताते हैं दोस्तों। पूरा इंजन उतारना पड़ता है टाइमिंग चेन के लिए, कैसे उसके क्रेक में फंसा हुआ रहता है। तो पूरा नीचे निकाल के इंजन हमने खोल के लगा रहा है दोस्तों।